उड़ी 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 उड़ी। कहाँ जा रहे हो? ये क्या कर रहे हैं? बदतमीज, अरे तेरे घर में बाप भाई नहीं है क्या? वो तो ये है। तो लड़के छेड़ रही है भाई। तुम्हें तो हम लड़कों का तो घूमना मुश्किल ही हो जाएगा। बेचारे। खुले हम जब पटना ही नहीं है तो। बेबी ओह, अरे बेबी कौन है? आजकल कोई लड़का सिंगल ही नहीं है। हिम्मत कैसे हुई मेरे बेबी को छूने की? अभी बताऊंगी अरे उसे मैं। भाई। जल्दी चलो ड्राइवर। बेबी मेरा कहाँ है? नहीं, ओहो। इसकी जरूरत नहीं है क्योंकि मेरा तो हाथ ही 2.5 किलो का है। अरे कौन है ओहो, तेरी 2.5 बेबी? किलो यहीं से कहाँ? आवाज आ रही है। शरारती लड़की, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे बेबी को छेड़ने तो की? गई। मारो बेबी, इसको मारो। मारो मारो। जैसी बेशरम लड़कियों की वजह से शरीफ लड़कों का घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। बेचारे चाहिए तो लड़के। मुझे बताओ ना, मैं लेकर आ जाऊंगी। और निकलते हो बाहर तो झुंड में निकला करो, अकेले मत निकला करो। हाँ बेबी, हम गोलगप्पे खा के आते हैं।